अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के चट्टी लाहौर लें जी, ये हमसे बनवाए हैं 1.5 बाय 2 साइज़ है। भाई ने ब्लू कलर करवाया है। ये जी अजमत साहब हैं जलालपुर जटा से, ये उन्होंने 12 दरवाजे बनाए हैं। इनका माल तैयार पड़ा हुआ है, 12 दरवाजे जा रहे हैं, इंशाल्लाह सुबह में मिलेंगे। ये बिल्टी होने जा रहे हैं। ये 1400 रुपये वाली ऑफर अवेल की है जनाब। 1.5 बाय 2 साइज़ 1400 रुपये का। ये आपने कलर उन्होंने अपनी पसंद का करवाया जी, ये कलर मेरी पसंद का, ये मुझे करवा के दें। ये कलर हमने उन्हें करवा दिया है। आपने भी अपना ऑर्डर करना है। ऑर्डर करने के लिए 03224676 इसमें कोई बर्ड गेज आपने बनवाना हो, कैट का, डॉग का, किसी भी किस्म का, तो व्हाट्सएप पे रब्ता करें। दरवाजे या सील दरवाजे हमारे पास जो पड़े होते हैं, ये हमारे पास रेडी पड़े होते हैं। ठीक है, 20-30 दरवाजे अगर आपको रेडी चाहिए होंगे ब्लैक कलर में आपको रेडी मिल जाएंगे। अगर आपने कलर अपनी पसंद का करवाना है, उसके लिए हम 7 दिन का टाइम लेते हैं। इंशाल्लाह 7 दिन में आपको डिलीवरी करेंगे।